हमेशा प्रॉब्लम सबके लिए सेम है दोस्त, आपका एटीट्यूड उसको डिफरेंट बनाता है। मुझे याद है बाबूजी बचपन में हम लोगों को एक कहानी सुनाते थे। पानी जब बरसता है ना तो पूरी चिड़िया होती हैं जो वो अपने लिए घरौंदा ढूंढती हैं, शेल्टर ढूंढती हैं। ईगल इकलौता ऐसा होता है गिद्ध जो उस बारिश को चीरते हुए ऊपर जाता है, बादलों के ऊपर बैठता है एटीट्यूड से। अकेला गिद्ध सबसे अलग होता है। सो द प्रॉब्लम्स आर गोइंग टू बी द सेम बट योर एटीट्यूड मेक्स यू डिफरेंट।